art, which is very misunderstood by people. Like people always think, okay, you can just make anything, splash of color, कैसे भी कुछ कर दो तो ये art बन गया. So this is a myth. This is a proper art. It also has all the principles and elements of art, like in the other arts. So today we are going to discuss what is the origin of this abstract art. You know, how did it start? Who brought it in? And how did it evolve? So the whole workshop plan will be like this, that we have the introduction first, and then we have what is the meaning of the abstract art, and then we will have how to approach this art. Okay, so after that we will talk about the tools used in this art. What are our materials? And that's how we will go about this. And also then we will discuss of elements of art. What are the elements that are used in this art? In the end, we will have the process. What is the actual process of the two canvases that I have kept here and what we are going to make today. So let me begin with the introduction. So abstract art evolved in early 1900s till 1940. It got recognition in New York. So what is the meaning of abstract? So abstract, मतलब abstract means जैसे कोई आपने एक कहानी लिखी है उसका आपने जिस्ट निकाल लिया, उसका भाव निकाल लिया, वो एक abstract हो गया. Shows feelings, emotions, using what? Color, shapes and textures that I have made in color specific. It's only colors, as you can see, just colors. So this is an expression in colors. कोई form नहीं है, कुछ form shapes colors की form है, but there is every element in it. Balance is there, color combination is there, concept is there. See, the concept of this color shooting up is there. So this also has everything in it, whatever the elements of the paintings that we have. And the next will be about shapes. Now, this is a perfect example of shapes. See, you have a background and then you have made shapes. आपने shapes बनाई हैं. अब shape आपके imagination के ऊपर है. आप इनको exact measurements, geometrical shape भी बना सकते हैं, थोड़ी distort करके भी बना सकते हैं. लेकिन उसकी खूबसूरती को कायम रखना हो, उसकी ब्यूटी नहीं खराब होनी चाहिए. इस तरह से इनका अरेंजमेंट ऑफ द शेप्स इज वेरी इंपॉर्टेंट. हाउ यू अरेंज द शेप्स इन शेप्स. नाउ वी हैव फिगरेटिव. नाउ दिस इज अ सैंड टेक्सचर. फिगर्स का हिंट दिया गया. देर इज नो फॉर्मल फिगर इन्वॉल्व इन इट, बट यू कैन सी देयर इज अ ग्रुप ऑफ पीपल. यू नो, देर कुड बी कमिंग फ्रॉम एनीबडी एवेयर और देर कुड बी गोइंग एनीवेयर. कुछ भी हो सकता है, पर एक कलेक्शन ऑफ पीपल है. सो आई मीन देर इज नो फॉर्म इज देयर जस्ट टू सजेस्ट कि हाँ ये लोग हैं, लेकिन कोई उनका कॉन्टूर नहीं बनाया है कि शेप पूरी प्रॉपर बनाई है. And then these are two landscapes that I want to show you. This is in the cool combination. Okay, winter scene keh lijiye, and this a field scene. So इसमें भी कोई डिटेल काम नहीं है, सजेशन है. क्रॉप खड़ी है लेकिन दूर से ऐसे ही बस दिखती कि क्रॉप है. यू डोंट हैव टू मेक. एक एक हमने सिक्का नहीं बनाया है, लेकिन उसको सजेशन दिया है, भाव दिया है कि अच्छी खुली हुई जगह में ऐसा जैसी जगह है. एंड द लास्ट वन दैट आई वांट टू शो इज दिस. नाउ दीज आर व्हाट इज लाइनियर लाइंस एंड स्क्वायर्स एंड रेक्टेंगल्स.
whatever you can say. मेरा जो भाव है इसको बनाने का सिटी लाइट्स, जैसे कि शहर में हम जाते हैं तरह तरह की लाइट्स दिखती हैं, तो आप कहीं से भी आप ये नहीं सोच सकते कि जब तक मैं इसका कैप्शन नहीं दूंगी आप नहीं समझ पाओगे कि ये सिटी लाइट्स है, नहीं तो ये लगेगा कि बैंड्स हैं। कोई इसको सर्कस भी कह सकता है कि सर्कस में ऐसे टेढ़े मेरे रोप्स होते हैं उसके ऊपर लोग जाते हैं। तो एब्स्ट्रैक्ट का मतलब ही यही है कि आपको वो सोचने पर निर्भर करता, सोचने पर मजबूर करता है कि आप सोचिए कि मैंने क्या बनाया है। दैट इज माई आइडिया। आई वॉन्ट पीपल टू गो इन टू माई आर्ट एंड सी व्हाट आई हैव मेड। जैसे फोटोग्राफ को आप बना रहे हैं वो तो पिक्टोरियल आर्ट हो गया, आपको पता है कि क्या बन रहा है, लेकिन एब्स्ट्रैक्ट में थोड़ा सा सोचना पड़ता है कि हम क्या बनाना जा रहे हैं, क्या है। सो दैट्स ऑल अबाउट इट। एंड देन इन द लास्ट आई हैव टू टेल यू, या इसकी अप्रोच के बारे में कुछ बात करना चाहूंगी मैं, कि इस आर्ट में हमको बहुत कुछ कहना होता है बहुत कम में। इसका मेन पर्पस यही है, ये नहीं कि हम बहुत चीजें बना रहे हैं तो समझा रहे हैं, पूरा सिटी का सीन बना रहे हैं तो समझा रहे हैं, नहीं, हमने थीम ले ली, हिंट दे दिया, आइडिया दे दिया, उसका भाव दे दिया, तो हमारा एब्स्ट्रैक्ट बन गया। सो बट एंड इट शुड बी योर इंटरप्रिटेशन। ये सिटी लाइट्स की मेरी इंटरप्रिटेशन है, आपकी नहीं है। आपको जो आप हो सकते हैं, आपको लैंप्स दिखा के दिखाना हो आप लैंप्स दिखा के दिखा सकते हैं, हो सकता है आप दिया दिखा के दिखाना चाहते होंगे। सो दैट इज योर इंटरप्रिटेशन, सो लेट इट कम फ्रॉम योर हार्ट। यस अनीता जी, मान लीजिए कोई थॉट प्रोसेस है, आप जो भी पेंटिंग मतलब जैसे अब आप सिखाएंगी हमें, तो एक प्रोसेस होता है एक पेंटिंग का, जैसे मेरा जो थॉट होता है मैं उसको बनाने की कोशिश करती हूँ जो भी मेरा स्टाइल है या फिंगर में या जैसे भी, तो एब्स्ट्रैक्ट में उसको दिखाने के लिए आप कैसे चूज करते हैं कि मैं इस चीज को फिगरेटिव में दिखा सकती हूँ या मेरा ये जो थॉट है, थॉट प्रोसेस कैसे आता है और उसको आप इम्प्लीमेंट कैसे करती हैं? ओके सो सी देयर आर मेनी वे एक्चुअली। एब्स्ट्रैक्ट में इतने ज्यादा तरीके हैं मतलब अप्रोच करने के सब्जेक्ट को कि मतलब विस्तार में किसी को बताना मुश्किल है, पर जनरली स्पीकिंग समटाइम्स when I just sit with the painting, I have no thought and I'm just sitting with the colors. Okay, then okay. I just leaf through some books ki acha kuch idea lage kuch, but you get you know like very frustrated seeing the books ki kya banaye kya nahi, copy karna nahi hai, apna original idea hona chahiye. So you close that and then you start making marks. Aap dots bana lijiye, aap marks banaiye, lines bana dijiye, ट्राइंगल बना दीजिए, सर्कल बना दीजिए, देन दैट्स हाउ आई प्रोसीड। कि इस बेसिकली मैं कैसे जस्ट कलर्स के साथ आप खेलते हैं, हाँ, तो कोई थॉट प्रोसेस लेके नहीं चलते हैं? नहीं नहीं, वो भी है, वो क्या है, वो इंस्पिरेशन से है, कहीं कोई चीज देखी मुझे तो मैंने फोटो क्लिक कर ली कि इसको मैं अपनी पेंटिंग में उतारूंगी, ठीक है, तो उससे मैंने ले ली। सपोजिंग मुझे एक स्कल्पचर अच्छा लगा तो मुझे उसका एक्शन अच्छा लग गया तो मैंने खाली वो एक्शन से पहले ड्रॉ कर लिया वाइल्डली एंड देन आई डेवलप द पेंटिंग ऑल अराउंड दैट। सो इसका कोई सेट पैटर्न नहीं है एक्चुअली, इट इज ऑल इन हाउ इट इज इन योर माइंड। सी क्या होता है, अगर हम कोई जैसे सीन है वो तो सामने हमारे है, हम देख के बना रहे हैं, आपको कुछ करना नहीं, आपने सामने जो है वैसे बना दिया। इसी में इसमें सोचने का ही काम है सारा, कि आपने अगर दो लाइंस भी ड्रॉ करी हैं, सो हाउ डू यू डेवलप द पेंटिंग अराउंड इट, इसके अराउंड क्या करें, तो फिर आप वही है ट्रायल एंड एरर मेथड, अच्छा ऐसे कर दिया तो अच्छा लगा, और इसमें लेयर्स का इतना काम है बेसिकली, लेयर्स एंड लेयर्स एंड लेयर्स, जब तक वो नीचे से उठ के नहीं आता तब तक यू कीप डूइंग द लेयर्स, तो उसमें डिवेलप हो जाती है फिर पेंटिंग। कुछ कई बार बनाने कुछ चलते हैं लेकिन बनता कुछ और है, वो भी आप सबने देखा होगा, सभी आर्टिस्ट के साथ है, सभी सभी के साथ है, सबके साथ है कि कुछ बनाते हैं लेकिन कुछ और बन जाता है।
सो दैट इज द प्रोसेस. एंड इसमें तीन चार चीजें याद ध्यान रखने की है. आप सबको मालूम तो होगा जनरल आर्ट में भी वो सब होता है, कॉन्सेप्ट लेके चला. जैसे आपने अभी बोला कि एक कॉन्सेप्ट होता है, उसमें क्या है, उसमें थोड़ा इजी हो जाता है अगर हमारे पास कॉन्सेप्ट हो. फिर कलर कॉम्बिनेशन आपका क्या रहेगा, उसकी टोन क्या रहेगी, उसका टेम्परेचर क्या रहेगा कॉम्बिनेशन के कलर्स का. तो ये सब चीजें अगर आप पहले से थोड़ा सा प्लान कर लें तो इट्स इजी टू प्रोसीड इन द वर्क. आप इजीली कर पाएंगे. उसकी कॉम्पोजिशन आपकी क्या है, इट कैन बी अ सिंपल वन एंड इट कैन बी वेरी कॉम्प्लिकेटेड वन. एब्स्ट्रैक्ट में सिंपल, मिनिमलिस्ट, सब तरह की कॉम्पोजिशन है, और बहुत ज्यादा इलेबोरेट, बहुत इंट्रिकेट भी है. इट्स अप टू यू हाउ मच टाइम यू हैव एंड व्हाट यू वांट टू मेक. देन डायरेक्शन किस तरफ जा रही है आपकी पेंटिंग. एंड शेप्स, ऑफकोर्स शेप्स इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट इन एब्स्ट्रैक्ट. और इसमें सबसे ज्यादा आपने सुना ही होगा कि बैकग्राउंड सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट मायने रखती है टेक्सचर्स में. एंड इसमें तीन चार तरह के मेन बैकग्राउंड्स की ट्रीटमेंट का तरीका है. एक तो टेक्सचर्स का है, और टेक्सचर्स की वैरायटी एंडलेस है, आपको पता है, किसी भी चीज से आप टेक्सचर बना सकते हैं. सेकेंडली है ग्रेडिंग ऑफ कलर, चाहे आपने मोनो क्रोम कलर की ग्रेडिंग ली, चाहे आपने कॉन्ट्रास्ट की ली, पर वो ग्रेडिंग की कलर का हो जाएगा. दैट इज बी डिफरेंट बैकग्राउंड. एंड थर्ड इज द लेयरिंग. यू हैव थिन लेयर्स. आप जब लेयर्स बनाते हैं तो मोटी लेयर्स मत डालिए, ओपेक नहीं होने दीजिए, ट्रांसपेरेंसी रहने दीजिए, सो दैट द कलर शोज फ्रॉम डाउन. यू नो, दूसरा कलर जब वो दिखता है थोड़ा सा नीचे से, उसकी अपनी ब्यूटी आती है. सो फॉर दैट हमको थिक कलर एंड में कहीं पर हाईलाइट करना हो, कुछ करना हो, तभी लगाना है. अदरवाइज वी गो विद द थिन कलर्स ओनली एंड द ट्रांसपेरेंसी. और इनके टूल्स क्या होते हैं, टूल्स भी आप देखिए, मैं दिखा देती हूँ कुछ कुछ चीजें जो मैं यूज करती हूँ. मास्किंग टेप, जैसे इसके हमने मतलब शेप्स की पेंटिंग्स बनानी है, देन यू नीड द मास्किंग टेप, ठीक है. एंड देन दीज आर स्पॉन्जेस ऑफ वेरियस काइंड्स दैट यू गेट इन द मार्केट, जस्ट टू डैब एंड मेक. ब्लेंडिंग भी इजी हो जाता है इससे, एंड इसका अपना भी एक टेक्सचर आता है स्पॉन्जेस से. ये तो सबको पता है, पॉलिथिन से हम लोग ब्लेंड कर सकते हैं और टेक्सचर ला सकते हैं. नेट्स है, रोप है, जैसे मोनिका यूज करती है रोप्स. एंड देन दीज स्पॉन्जेस, किचन वाले स्पॉन्ज है. आपको किचन में आपको बहुत सारी चीजें मिलेंगी टेक्सचर्स के लिए, सो यू कैन यूज एनीथिंग ऑफ दोस डिपेंडिंग अपॉन द कॉम्पोजिशन एंड वट एवर यू वॉन्ट टू एक्सप्रेस. आप उसको कैसा एक्सप्रेशन देना चाहते हैं उस एक्सट्रैक्ट को, उसके हिसाब से ये आपको चलना पड़ेगा कि मेरे मटीरियल्स क्या होंगे. एंड द बेस्ट वे टू गो अबाउट इज सारी चीजें पहले आप अपने पास ट्रे में रख लें, सो दैट यू आर नॉट रनिंग, ताकि आपका थॉट नहीं खो जाए. सारा सामान रख के बैठो, दो चार एक्स्ट्रा चीजें ही रख के रखो, क्योंकि कोई नाइफ है कभी आपको वो काम आ जाएगा, स्पैचुला काम आ जाएगा. एंड कुछ और टूल्स भी हैं, जैसे रोलर्स हैं, आपने देखे होंगे, सबके पास होंगे मोस्ट प्रॉब्ली रोलर्स ऑफ दिस काइंड. ये आजकल स्पॉन्ज में भी आते हैं, स्पॉन्ज में. दीज आर लाइट फॉर लाइट लेयरिंग. ये थोड़ा थिक कलर के लिए अच्छा रहता है. सो दीज आर ऑल्सो गुड. स्टेंसिल्स होते हैं, सॉल्ट है, शुगर है, ऑल दीज थिंग्स, जस्ट एनीथिंग दैट योर कंपोजिशन डिमांड्स, यू नो. सो दिस इज अबाउट द इंट्रोडक्शन टू एब्स्ट्रैक्ट आर्ट. और किसी को कुछ पूछना हो या कुछ डिस्कस करना हो तो, अब किसी और का आपका कुछ आइडिया है तो प्लीज बताइए. आप सबने बनाए होंगे. कोई शेयर करना चाहते हैं अपने एब्स्ट्रैक्ट्स के बारे में? आई नेवर ट्राइड. आई ओनली ट्राइड विद नाइफ स्पैचुला पेंटिंग्स. तो भी बोलते हैं ना.
शायद हम में से किसी ने भी नहीं एब्स्ट्रैक्ट आर्ट कभी तक किया है. अच्छा तभी तो चलो दैट्स गुड. नाउ इट्स अ गुड बिगिनिंग. आप लोग कर सकते हैं. सो अगर आज तो हम स्टार्ट कर सकते हैं. जो आज आप बता रहे हो आपने क्या कॉन्सेप्ट लेके उनको चूज किया. मैं आपको दिखाती हूँ. एक मिनट, जस्ट गिव मी टू मिनट्स. या आज के लिए मैंने बहुत सिंपल कॉम्पोजिशंस रखी हैं ताकि आप बेसिक जो है उसकी एप्लीकेशन एंड फॉर्मेशन अंडरस्टैंड कर लें. सो दिस इज अ कूल कॉम्बिनेशन. अब आप बताइए मैंने क्या दिखाने की कोशिश की होगी. जो कोई भी बोलना चाहता है दे कैन रेज द फिंगर एंड उसका फिर अनम्यूट हो जाएगा. Yes. Bird flying in the sky. हाँ क्या सी बर्ड फ्लाइंग इन द स्काई. बर्ड फ्लाइंग इन द स्काई एंड ठीक है. एक्चुअली लाइट एब्स्ट्रैक्ट का इट इज टू द बिहोल्डर. उनको क्या समझ में आ रहा है. ठीक है दैट इज हर इंटरप्रिटेशन. यू नो बर्ड्स है तो स्काई तो है उसमें बर्ड्स फ्लाई कर रही है. फाइन वेरी गुड. एनीबडी एल्स. Lights, light poles in the dark night. Okay, very nice. This is really very nice exercise. और भी कुछ बताइए प्लीज. मैंने चैट किया है स्नोफॉल ऑन ट्रीज. What? Snowfall on trees. Okay. You are close to my idea. आगे और कोई. Clouds or mountains. ठीक है. व्हाइट फ्लावर्स. रॉक्स इन द पीक्स. यस यस. व्हाट मोनिका. रॉक्स इन द सी. रॉक्स इन द सी. वंडरफुल. सो डिफरेंट. सी रॉक्स फ्लोटिंग और आइसबर्ग इन द सी. आइसबर्ग इन द सी. आइसबर्ग इन द सी. परफेक्ट. वंडरफुल. सी दिस इज रियली नाइस कि एक पेंटिंग के कितने रूप निकल आए. सो दैट इज हाउ यू गो अबाउट इट. आपने क्या सोचना है कैसे बनाना है. और मैंने अपनी तरफ से स्नो पीक माउंटेन बनाई है विच इज क्लोज राइट. और उसमें मैंने देखिए इसमें क्या क्या कलर्स यूज हुए हैं. इसमें ब्लू सेरियोलियन यूज किया है और सैप ग्रीन यूज हुआ है और व्हाइट यूज हुआ है. कैन यू सी. यस. ओके. एंड दैट्स व्हाई आई टोल्ड यू टू मेक अ ब्लैक बैकग्राउंड क्योंकि नीचे से ब्लैक हमको दिखाना है. क्योंकि जब स्नो पड़ जाती है तो सारी वेजिटेशन मर जाती है. है ना. तो ऐसा ही डार्क दिखता है वो नीचे से. और एकदम स्नो वाली जो माउंटेन्स होती है वो ऐसी चमकती हुई दिखाई देती है. सो दिस इज व्हाट आई हैव ट्राइड टू शो हियर. ओके. एक तो ये बनाएंगे. एंड अगर जिसका अगर किसी को एक्चुअली आई हैव केप्ट टू ऑफ दीस कि किसी को वार्म कॉम्बिनेशन बनाना है तो वो ये बना सकते हैं. दिस इज आप बताइए क्या. सिटीस्केप. ओके ओके वेरी गुड. फॉरेस्ट. फॉरेस्ट फायर. यस. ओके ग्रेट. व्हाट एल्स. राइजिंग सन इन द जंगल. यस यू आर क्लोज टू. मैंने ये दिखाया है कि बहुत तेज सूरज की रोशनी एक गार्डन में पड़ रही है. बहुत तेज. लेकिन मैंने अपने सूरज को पीला नहीं बनाया. येलो नहीं बनाया. मैंने उसको अंडर कोटिंग येलो की देके ऊपर से ऑरेंज दिया. ठीक है. सो गार्डन के लिए मैंने फ्रेश ग्रीन लिया. थोड़ा ब्रिलियंट ग्रीन लिया. मिक्सचर ऑफ कलर्स दिया. सो दैट्स हाउ आई हैव मेड. So now, if you would like to make both of them, that is up to your choice. Or if you have one canvas, then you can choose whichever you want to make. Then I can start with whatever you all want to make. Aap choose kariye. Which one? This one or this one?
आई थिंक अनीता जी आप चूज कर लीजिए, नहीं तो सब डिफरेंट बोलेंगे तो फिर डिफरेंट हो जाएगा. ओके ओके, सो व्हाट आई एम गोइंग टू डू इज मैं कोशिश करूंगी कि मैं दोनों बनाऊं, क्योंकि जब मैं एक लेयर लगाऊंगी मुझे थोड़ा वेट करना पड़ेगा उसको सूखने के लिए, तो फिर उतनी देर में मैं दूसरी पे काम कर लूंगी. हाँ ठीक है, ये सही रहेगा. हाँ, तो जिसको जो बनाना है वो बना सकते हैं. हाँ, फिर जिसको जैसे फॉलो करना है वो वैसे कर लीजिएगा. तो मैं सारा प्रोसेस भी आपको दिखाऊं कि कौन सा कलर निकाल रही हूँ, क्या कर रही हूँ. आप बोलते जाइए साथ में. हाँ ठीक है. ओके, ये मैंने सेरुलियम कलर निकाला है, सेरुलियम ब्लू. ये वाला कैनवस मैंने थोड़ा सा थिक इसको नीचे जैसो करके फिर ब्लैक लगाया है. ये वाला थोड़ा फ्लैट रखा है जो वॉर्म वाला है, क्योंकि उसमें मुझे ऐसे थिकनेस नहीं चाहिए थी, इसमें मुझे थिकनेस चाहिए थी बैकग्राउंड की. तो इसको मैंने So what I am going to do is just dab it. I'm just dabbing it. आपको press नहीं करना बिल्कुल भी. You are going to dab it all around. थोड़ा सा ये कलर जैसे थिक हो गया है यहाँ पे, सो यू कैन टेक अ स्पॉन्ज एंड जस्ट पिक इट अप एंड पुट इट हियर, थोड़ा सा पानी से लेके, ताकि एक धब्बे नहीं नजर आए. और एब्स्ट्रैक्ट में एक और सब बड़ी खासियत है कि हम कुछ भी करेक्ट कर सकते हैं, बिकॉज यू कैन ओवरले, यू कैन व्हेन इट ड्राइज अप वी कैन पुट अ लेयर ऑन टॉप. So I'm leaving this because I want the black to show. I want the black to show. आपको canvas दिख रहा है सबको? Canvas is visible? Yes, it is. Okay, okay, okay. So I'm going to leave it here ताकि ये थोड़ा सूख जाए और इस वाले को अब treat करती हूँ. अब इसके लिए मुझे क्या करना है? I have this combination. तो मैं हल्का हल्का पहले ऊपर येलो का बहुत थोड़ा सा अभाव दूंगी, ताकि वो ऑरेंज के नीचे से खिल के आए. आई एम यूजिंग दिस येलो ओपेक. हेलो, और इट डजंट मीन कि आपको वही कॉम्बिनेशन करना है जो दिया गया है. यू कैन ब्रिंग अ चेंज ऑल्सो इन इट, इट इज अप टू यू हाउ यू वॉन्ट टू शो योर. अब इसको मेरे को इतना येलो नहीं दिखाना, तो मैं इसको थोड़ा सा फ्लैटन करके ब्लेंड कर दूंगी बस ये, बिकॉज आई वॉन्ट द ऑरेंज टू कम एंड थोड़ा ब्लैक भी दिखाई दे. This is the orange I'm using.
ये मेरा येलो वाला ब्रश है इसको मैं नहीं यूज करूंगी ऑरेंज के साथ, क्योंकि इफ आई यूज इट वो मडी हो जाएगा. सो आई एम गोइंग टू जस्ट मे बी टेक अ रोलर स्मॉल वन एंड रोल इट डाउन. सी रोलर से अपने भी उसके टेक्सचर्स आ रहे हैं. और इसको मुझे क्या शेप देनी है, मुझे शेप ऐसे, ये अब ज्यादा नीचे आ गया ऑरेंज, तो माय शेप इज गोइंग टू बी लाइक दिस. इट्स गोइंग टू बी लाइक दिस दिस. सो डजंट मैटर, इसको मैं ग्रीन में ले जाऊंगी. और अगर आपको लगता है कि शायद आपके ग्रीन के साथ ये मिक्स होगा तो आप इसको वॉश कर सकते हैं थोड़ा दिस, क्योंकि इस एब्स्ट्रैक्ट सबसे अच्छे बनते हैं बड़े बड़े कैनवसेस पे, तो उसमें हाथ ऐसे ऐसे जाता है तो खूब सारा कलर लगता है. ये छोटे में थोड़ा कंट्रोल करना पड़ता है अपने आप को. सो एज यू सॉ आई डिड नॉट मेक एनी डिजाइन बट आई जस्ट कैरीड ऑन. ओके सो लेट मी सी इफ दिस इज ड्राइड अप लिटिल बिट, या थोड़ा तो फर्क पड़ गया है. सो वी कैन अप्लाई द ग्रीन ऑन इट. इसको अभी सूखने देते हैं क्योंकि इस पे सेकेंड लेयर हम ऑरेंज की लगाएंगे बाद में. So I am using little bit of sap green. Neeta ji, आपका वीडियो नहीं आ रहा. Yeah, one minute. ये कॉल आ गई बीच में. Okay. So I am using this sap green and little bit of brick. No, sorry. Why did I take this? No. Okay. Only sap green for the blue. इसके साथ लगाने के लिए. ये मैं बहुत कम कम लूंगी, और लेकिन क्योंकि मेरी पोजीशनिंग देखिए कैसे है. माय पोजीशन ऑफ द माउंटेन्स इज हियर एंड हियर, तो मैंने उसको थोड़ा सा माउंटेन्स के नीचे थोड़ा सा पास पास में करूंगी, क्योंकि वेजिटेशन माउंटेन्स के नीचे जैसे दबी हुई सी है. आजकल ये एक्रिलिक्स के लिए बहुत अच्छे पैलेट्स आ गए हैं जिनके नीचे स्पॉन्ज रख के फिर काफी देर तक कलर आपका सूखता नहीं है. सो नाउ अगेन आई विल टेक द प्लास्टिक एंड द अदर साइड आई विल जस्ट टेक सम क्रीम. So, मेरी पोजीशन यहां है. अब हमको जैसे हम लगा रहे हैं तो हमें लग रहा है कि शायद थोड़ा सा लाइटर ग्रीन भी ले लें तो अच्छा लगेगा. सो वी विल जस्ट टेक लिटिल बिट ऑफ This turquoise green also. थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं इसको. Just dab it here.
little bit. You will just blend that green with this. कहीं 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 से वो हल्का सा पीछे से दिखाई दे रहा है. Okay. इस तरफ माउंटेन्स नहीं है वो व्हाइट वाले, सो मे बी सम वेजिटेशन इज स्टिल गुड ओवर हियर, यहाँ फिर भी दिखाई दे रही है. तो उससे क्या होगा, एक तो हमारा थोड़ा कॉन्ट्रास्ट आ जाएगा ब्लू एंड ब्लैक में. ग्रीन इज अ वेरी सूदिंग कलर, दिस विल गिव अस अ लिटिल ब्राइटनेस. This art is all about layering and layering and layering. So, abhi isko sukhne denge. Now we'll go to the orange one. Ye abhi thoda kam sukha hai. So, hum iska ek aur coat achhe se lagate hain. Green ka laga lete hain because humare paas green nikla hua hai color. So, we are going to use the same green here. जैसे आप देख रहे हैं ये वाली, इसमें अब हम ग्रीन लगाएंगे दोबारा. एक्चुअली बस ये ड्राई नहीं करता ना, तो कलर की ब्यूटी नहीं आती है. ये हमारा इतना पोर्शन है पर हम इसको ऐसे लाइन में नहीं दिखा सकते. We have to make it up and down. आप ऐसे ले जाएंगे slowly, so that it blends into it. This goes into it. Both the colors come into it. अब आपको इसके खूब सारे एक light green का बीच में कलर, थोड़ा सा लेमन येलो फॉर ब्राइटनेस, दिस इज ऑल अबाउट लेयर्स. जब तक एक लेयर सूखती नहीं है तब तक हम दूसरी लेयर लगा नहीं सकते हैं, तो इसीलिए मेरे को थोड़ी सी इसमें परेशानी है लेयर्स लगाने में. लेट मी सी इफ आई कैन पुट सम ऑरेंज ऑन टॉप. ओके सो ये अभी वेट है, सो व्हाट आई एम गोइंग टू डू इज आई एम गोइंग टू टेक अ लिटिल थिकर पेंट एंड देन ट्राई टू ब्रिंग इट डाउन कि शायद थोड़ा सूख जाएगा. ना सूखने का एक ये भी फायदा है कि नीचे की लेयर दिखाई देती है.
इस वाले में बहुत लेयर्स लगेंगे ऑरेंज एंड ग्रीन में. There will be lot of layers till you get the desired color. हमको यहाँ पे ब्राइट फ्रेश ग्रीन लाना है. तो उसको लाने के लिए हमें काफी लेयर्स का यूज करना पड़ेगा जब तक ये सूख नहीं जाता. तो we'll have to keep using this. देखिए अब थोड़ा थोड़ा फ्रेश आने लगा ना कलर. Yes, see this now. क्योंकि थोड़ा सूख गया है. अब इसको हम शेप दे सकते हैं. आई वॉन्ट दिस टू गो डाउन. करते करते ही लगते हैं. एंड दिस टू बी हियर. ये पोर्शन मुझे ग्रीन ब्राइट करना है. तो मैं आप खूब सारा कलर लेती हूँ. ये ये जरा पानी दे दो. एक्चुअली मुझे मजलिस का वो भी पहनना चाहिए. अप्रैल. इसको अभी हम थोड़ी देर छोड़ देते हैं क्योंकि अभी वेट है तो इसमें एक्सप्रेशन आ नहीं रहा. सो वी विल वेट फॉर इट एंड यू विल सी इफ वी कैन डू द माउंटेन्स ऑफ दिस. कुछ नहीं फर्क पड़ता. आपके पास कुछ भी रिलेटेड कलर्स हैं उनके साथ भी आप प्ले कर सकते हैं. चलो मैंने थोड़ा सा यहाँ पे येलो लगा दिया. मुझे अच्छा लग रहा है कि थोड़ा सा वेरिएशन आ जाएगी. सूरज की किरण इधर से आ रही है. कुछ भी हो रहा है. आई जस्ट वॉश माई हैंड एंड कम वन मिनट. I also went to take the majlis apron which I should have worn in the beginning but confusion mein reh gaya. Koi baat nahi Anita ji, de raha hai idhar usdar. Nahi par acha hai na, apna projection hoga. Bilkul. Maine rakha tha nikal ke. Wo gadbad ho gayi videos ki wajah se. Okay, now I think this one has dried up well.
So maybe we can do the white. Okay. So इसको तो बिल्कुल सूखने पे ही करना पड़ेगा, ये थोड़ा ठीक हो गया है। सुनो एक मिनट, ऐसा वाला प्लास्टिक कोई और मिलो अगर मिलता आपके पास, ये वाला ना। आप देख रहे हैं इसमें व्हाइट जो है बहुत दबा के नहीं लगाया गया, जस्ट अ हिंट, क्योंकि नीचे से वो भी दिखेगा ना, जो आपका नीचे का पोर्शन है आईज के थ्रू जैसे ना वो दिखना चाहिए। सो हम क्या करेंगे, विल टेक अ फ्लैट ब्रश, टेक अ फ्लैट ब्रश एंड टेक व्हाइट कलर, सब लोग जो बना रहे हैं वो प्लीज दिखाएंगे। तो आप थोड़ा सा शेप का माइंडफुल रहिएगा कि हम ऊपर से नीचे जा रहे हैं, ठीक है? कैसे ऊपर फ्लैट नीचे चौड़ा कम है ऐसे, ठीक है? तो क्योंकि फिर वो शेप ठीक आएगी। अगर आप कुछ और बनाना चाहते हैं दैट इज योर चॉइस, नो प्रॉब्लम, इट विल बी योर ओन पेंटिंग, यू आर नॉट कॉपिंग माई पेंटिंग, वो भी ठीक है। आपको अगर बर्ड्स बनानी है तो यू कैन गिव एन इम्प्रेशन ऑफ द बर्ड, आपको अगर आइसबर्ग दिखानी है तो यू कैन थोड़ी सी राउंडिश कर दीजिए, आइसबर्ग जैसे होती है थोड़ी सी राउंडिश होती है ऐसे मोटा सा, वो बन जाएगी। सो दैट विल बी योर इंटरप्रिटेशन, योर आइडिया। जी जी, तो अभी हम इसको मैं ऐसे इधर करना पड़ेगा मुझे थोड़ा सा दिखाने के लिए। सी ज्यादा कलर आ गया है तो मैं थोड़ा कम कर रही हूं, एक बेसिक शेप मिडिल में लेते हैं, ठीक है? लाइक दिस, ओके, एंड देन वी गो like this. Now we will just take little more white and develop the middle part. कोई भी एक एब्स्ट्रैक्ट आप खुद बनाएंगे उसको आप अगर 10 बार बनाएंगे वो 10 बार अलग बनेगी, कभी भी सेम नहीं बनेगी बिल्कुल भी। जब तक आप प्रॉपर मेजरमेंट्स करके नहीं बनाएंगे तो ये फ्री हैंड में ऐसे ही बनेगा। अनीता जी, जैसे जनरली गोल्डन रेशो की बात करते हैं या फोकल पॉइंट की बात करते हैं, एब्स्ट्रैक्ट आर्ट में भी वो होता है? बिल्कुल बिल्कुल। देखिए अब जैसे एक्चुअली तो ये अगर नॉन ऑब्जेक्टिव बनाते हैं, मतलब कोई ऑब्जेक्ट नहीं है, वो प्योर एब्स्ट्रैक्ट कहलाता है। प्योर एब्स्ट्रैक्ट इज विदाउट एनी ऑब्जेक्ट इन इट। अब जो ऑब्जेक्टिव वाली बनाते हैं हम उसको सेमी एब्स्ट्रैक्ट बोलते हैं, उसमें फोकल पॉइंट रखते हैं लोग। आपने अगर कोई एग्जांपल दीजिए किस तरह का एब्स्ट्रैक्ट आप बनाना चाहेंगे। अब चलो हम लेते हैं वॉर का सीन लेते हैं, वॉर का सीन है, आप ज्यादातर लोग घायल हुए लोगों को दिखाएंगे, वो बम की वो दिखाएंगे, हाँ, और इधर इधर हथियार पड़े हुए दिखाएंगे, तो आप कहेंगे आपकी डिपिक्शन हो गई, आपका फोकल पॉइंट, आपने एक आदमी गिरा हुआ है और वो मरा हुआ है, वो फौजी है, उसने यूनिफॉर्म पहनी है, आपका फोकल पॉइंट हो गया। एब्स्ट्रैक्ट में आप कैसे दिखाएंगे?
वही मैं पूछना चाह रही हूँ कि मतलब होता है और होता है तो उसको हम कैसे दिखाते हैं। देखिए अगर मुझे वॉर सीन दिखाना है मैं क्या दिखाऊंगी, खूब ब्राउन ग्रे कलर्स की, सारे कलर्स की बैकग्राउंड सारी, ठीक है, फिर मैं खून के छींटे इधर उधर दिखाऊंगी और मैं एक दूर कहीं पर एक इम्प्रेशन ऑफ अ कोई वो जो रॉकेट लॉन्चर या कोई पिकेट है या कुछ है, उसका एक इम्प्रेशन दूर से, तो मेरा यहां से वहां तक दिखाया तो पर्सपेक्टिव भी आ गया वो चीज का, और मेरा फोकल पॉइंट मुझे लगता है ब्लड होएगा क्योंकि वो रेड कलर में है। सी दैट्स हाउ आई विल शो दैट वॉर सीन, यू नो, बिकॉज इसमें हम लोग बहुत ज्यादा अगर दिखाएंगे ना तो यू गेट लॉस्ट इन द पेंटिंग, इसमें कम में आपको ज्यादा बताना पड़ता है। अब आप इस तरह का धुएं वाला मौसम देखेंगे आपको लग ही जाएगा कि कोई सैड मौसम है, फिर खून के धब्बे दिखाई दे रहे और खून के धब्बे भी आप यू यू करके डालोगे उस डायरेक्शन में, सी दिस इज वेयर द डायरेक्शन कम्स, मैं गोल गोल सर्कल्स नहीं बनाऊंगी मैं ब्रश के धब्बे दिखाऊंगी ऐसे करके डाल तो वो खून गिरा हुआ दिखेगा ना, सो दैट इज वेयर द डायरेक्शन एंड द शेप कम्स इन द एब्स्ट्रैक्ट। अभी ये गीला है तो ब्लू नीचे से बहुत आ रहा है। जब तक ये ड्राई होता है मेरी एक रिक्वेस्ट और है अनीता जी। हाँ, बोलो बोलो। अभी जो आपने रिसेंट पेंटिंग्स बनाई थी, हाँ, हाँ. क्या था उनका, वो हमने पोस्ट भी करी है पेज पे, अच्छा था, आपने डिस्प्ले भी किया था, हाँ हाँ एग्जीबिशन में, वो एक सी ग्रीन अच्छा वो एक फ्लोरल थी और एक वो दूसरा था डीप वो वाला पानी और उसके अंदर वो क्या आप एक्सप्लेन कर सकते हैं उस, वो एब्स्ट्रैक्ट आर्ट है। हाँ ठीक है, एक मिनट सोना, बच्चे वो मेरी को पेंटिंग आके दे सकते हो जो अभी बनाए थे पीछे जो लेके गई थी एग्जीबिशन में, तो कोई याद है कहाँ है, जरा देख देख सब कितना बात है, ग्रीन वाली और ब्लू वाली, मैं आपको दोबारा दिखा के उसके बारे में समझा सकती हूँ क्या है, मतलब वही समय है कि उसको कैसे स्टार्ट किया और क्या मतलब बेसिकली एब्स्ट्रैक्ट प्रोसेस आल्सो, मतलब देखो कई बार एक पेंटिंग होती है ना उसके नीचे पांच छह पेंटिंग्स और होती है, बिल्कुल वो मेरे साथ होता है, आपको पता है ना क्या वो क्या बनता है उस टाइम, कुछ होता है लगता नहीं इसको अब मेरे पसंद नहीं आ रही इसको खत्म करो इसके ऊपर ये करो, वो एक पेंटिंग उनमें से ऐसी ही है कुछ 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 करते करते जब तक मुझे उससे सेटिस्फेक्शन नहीं हुई। ओके वन इज दिस, ये ना, हाँ दूसरी वाली, ये भी आप एक दूसरी वाली, दूसरी वाली पहले बताइए उसको लेके मेरे माइंड में, अच्छा ये वाली, हाँ ओके इसका वैसे एक्चुअली में मेरे माइंड में कॉन्सेप्ट था, वो बिना कॉन्सेप्ट के थी ग्रीन वाली, वो मैंने रीडू कर करके कुछ कर करके कि अच्छा ये नहीं अच्छा लग रहा ये नहीं अच्छा लग रहा वैसे बनाई थी, ये वाला मेरे माइंड में था पानी की हलचल उसके अंदर सूरज की डीप रेज, हाँ रेज जा, सो थोड़ा बहुत क्लॉड मोने का स्टाइल जैसे है वैसे वाला मुझे अच्छा लगता है स्टाइल, सो उसमें करके मैंने इसको बनाई, पानी का शेप दिया एंड दिस स्वीपिंग मोशन देख सकते हो आप ऐसे ऐसे, ठीक है ना, लाइक दिस दिस इज डायरेक्शनल पेंटिंग है ना, दिस इज डायरेक्शनल बिकॉज मूवमेंट है, आपको डायरेक्शन पता चलती है कि स्ट्रोक्स कहाँ जा रहे हैं, तो उस हाँ उसमें फिर मैं पानी बनाती हूँ, फिर मैंने रेज डाली, अब रेज में आप यकीन नहीं मानोगे मैंने कम से कम नहीं तो 15-20 कलर्स यूज करे, नॉट ओनली येलो, येलो के कितने फॉर्म्स, ऑरेंज के कितने फॉर्म्स, पिंक,
व्हाइट के साथ मिक्स कर करके बहुत डिवेलप करा उसको, तो उसमें मुझे थोड़ी सी अच्छा लगा, ओके दिस हैज कम आउट वेल, सो एवरीबॉडी इज लाइक इट। सो इसमें थॉट यही था रेस बनाने का। फिर इसमें जब मैंने बना ली तो मुझे इसका कैप्शन ये आया कि लाइफ शुड बी डीप नॉट लॉन्ग, यू नो आवर थॉट्स शुड बी डीप एंड नॉट लॉन्ग, डेफिनेटली। नमस्कार, ये पेंटिंग के बारे में पूछ रही है लेखा जी कि ये क्या है, चेंज हो गया। आप बताइए। बहुत बढ़िया है, फर्स्ट क्लास। मेरे गेस्ट अभी थे, गेस्ट अभी अभी गए, तो मैंने कहा आपका वीडियो खोल लेता हूँ। जी जी ठीक है, थैंक यू। वो भी हमारे यहाँ लोकल आर्टिस्ट हैं, वो बहुत दिन बाद आए थे, मैं देख रहा था प्रोग्राम आपका, परंतु बीच बीच में उनसे बातें भी कर रहा था। कोई बात नहीं, ये तो ये होता ही जाएगा, चलता ही रहता है। हम देख के सीख रहे हैं और अभी बनाएंगे आज। मैं साथ साथ नहीं बना पा रही हूँ क्योंकि मेरा आँख नहीं खुल रही है, बट बनाऊंगी जरूर। हाँ फायदा तो तभी है कि साथ में बनाएंगे, तभी मेरे क्वेश्चंस ज्यादा आ रहे हैं क्योंकि मेरा ध्यान बनाने में नहीं है। रिकॉर्डिंग भी किया ना आप लोगों ने, रिकॉर्डिंग नहीं तो दोबारा बनेगा, अगर वो ठीक नहीं हुई तो दोबारा बनाएंगे। अनीता जी एक बार रिकॉर्ड कर लेंगे। ओके, सो ऐसा है कि इसमें प्रोसेस में दो चीजें बहुत ध्यान रखने की है, आपको सबको पता ही होगा कि लेयर्स के बीच में ड्राई होना बहुत जरूरी है व्हेन यू पुट द लेयर्स, एंड ब्रशेस हैव टू बी क्लीन ऑल द टाइम, जो भी चाहे आपका स्पॉन्ज है चाहे आपका रोलर है, जब भी आप यूज करेंगे तो वो कहीं नहीं तो मडी होता जाता है कलर, और वो बड़ा absolutely right। हाँ अच्छा, कुछ मैं आर्टिस्ट के बारे में, अब जैसे दिनेश जी भी बैठे हैं, इनको तो बहुत ज्ञान है आर्टिस्ट के बारे में। नहीं, आप लोगों से ज्यादा ज्ञान नहीं है मेरे को। नहीं बिल्कुल, जैसे बाहर के देशों के बहुत पॉपुलर आर्टिस्ट हैं, वैन गॉग हैं, वो एब्स्ट्रैक्ट आर्टिस्ट हैं, देखिए वो फिगरेटिव भी बनाते हैं, लैंडस्केप भी बनाते हैं, उनकी चीज क्या आती है, बनाते थे सही बात, सही। देखिए हम लोगों के लिए वो है। हाँ बिल्कुल, वो गुरु हैं, उनकी किताबें पढ़ो, उनके बारे में पढ़ो, अलग ही एक दुनिया थी उनकी। तो अच्छे जैसे पियट मोंद्रियन है, आप सबने नाम सुना होगा, उनकी बड़ी पॉपुलर पेंटिंग्स ऐसे लाइंस हैं, उसके बीच में कलर्स के ट्राइंगल्स या स्क्वायर्स हैं, वो इन लाइनों से ही अपने पेंटिंग्स को भाव को निकालते हैं, बताइए वो उनकी इतनी रजा की है। रजा का भी तो लाइंस और रजा साहब भी वही काम, रजा साहब इंडियन आर्टिस्ट में वो बिंदु, आपको पता है उन्होंने क्यों वो बिंदु का कहने, मेरे को क्लास में मैं ध्यान नहीं देता था, मेरी टीचर ने वो एक जगह गोला बना दिया कि तुम यही देखते रहोगे बस, कहते घंटों बैठ के मैं वो देखता था, दैट इज हाउ हिज इंटरप्रिटेशन केम, लुक एट हिम टुडे, ही इज सच अ बिग आर्टिस्ट, उन्होंने उस बिंदु के अराउंड इतना कुछ बना लिया। बिल्कुल, तो इनकी पढ़ के इनके बारे में इतना अच्छा लगता है ना। एन एफ हुसैन का तो सभी जानते हैं, वो लाइन्स से खेलते हैं, उनका सब लाइंस का काम है। और एक रामकुमार करके बहुत पॉपुलर आर्टिस्ट है इंडिया के, अपने इंडियन, वो लैंडस्केप्स उनकी इतनी लेयरिंग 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 करके लैंडस्केप्स बनाते हैं वो। सो इन लोगों के काम को देख के भी हमें बहुत सहायता मिलती है अपने काम में, हमें सॉरी ये इस वर्कशॉप से रिलेटेड नहीं है, बट मुझे लगता है हमें ऐसे आर्टिस्ट का काम आपस में शेयर करना चाहिए, उनके बारे में वो भी, ताकि बाकी लोगों को भी कुछ सीखने को मिले, हम जैसे लोगों को जो नौ सीखिया। अब किसी को समय नहीं मिलता, तो अगर किसी को किसी आर्टिस्ट के बारे में पता है तो वो आके बात कर सकते हैं उसके बारे में, उसकी पेंटिंग्स को डिस्कस करो, दिस इज द आइडिया ऑफ द होल ग्रुप, ताकि हमको उनके स्टाइल के बारे में पता चले, उनके प्रोसेस के बारे में पता चले। मतलब वो हमें जरूरी, तभी हम शायद आर्ट में और ज्यादा
कुछ समझ सकते हैं आर्ट को। इतना वास्ट है आर्ट का। लेखा जी, आपने पहले भी एक सवाल पूछा था, उसका मेरे पास सवाल का जवाब है। आपने मुझे पूछा था कि ये आपने कैसे कंसेप्चुलाइज कैसे करते हो। सो आप जैसे आज आप उठे हो, आपको आज क्या दिन, अगर दिन आपको अच्छा लग रहा है आज, आप आज होपफुल उठे हो, तो यू सी द सन, आपने सन देखा है, तो आपको उसमें क्या नजर आया, होप, तो आप उसको लेके चलेंगे कि आज की मेरी इमोशन ये है, मैं इसको कैसे डिपिक्ट करूं। और किसी को लगता है वो आप ट्रेवल करने जा रहे हैं, तो आपको क्या घबराहट है, मुझे तो ट्रेन छूटने की, प्लेन छूटने की घबराहट रहती है, सो दैट फियर, दैट इज द इमोशन दैट यू हैव टू डिपिक्ट ना। सो दीज आर ऑल अबाउट इमोशंस एंड आइडियाज, सो दैट इज व्हाट। और फेस्टिवल्स के बारे में तो आपको पता ही है, जैसे कई बार मैंने देखा होली के टाइम पे सिर्फ गुलाल और पीला रंग खूब सारा लगा कर देते हैं हवा में, और नीचे नीचे फिगरेटिव बस हिंट्स ऑफ पीपल नीचे लोग हैं, तो वो कलर से ही पता चल जाता है कि ये होली का फेस्टिवल। सो दैट इज हाउ ऑल द एब्स्ट्रैक्ट आर्ट गोज, यू नो, सो दैट इज व्हाट इट इज। नाउ लेट अस सी, अगर ये सूखा है, ये थोड़ा गीला है, बट आई कैन जस्ट, एक तो थोड़ा सा इसकी शेप ठीक कर लेते हैं। अब जैसे इस पेंटिंग के लिए ये थोड़े बड़े हैं साइज में, तो अब हम इसको नीचे से ब्लू से स्मज कर सकते हैं। ये कोना है, इसको अच्छा नहीं लग रहा, इसको मर्ज कर दूंगी थोड़ा सा, इसको मुझे थोड़ा सा अंदर डेप्थ दिखानी है, तो मैं थोड़ा सा ब्लू कलर लेके अंदर डीप चली जाऊंगी। जैसे आप अपने बाकी पेंटिंग्स में हाइलाइट्स और ये सब करते हैं, इसमें करेक्शंस, एब्स्ट्रैक्ट इज करेक्शंस, यू नो, एंड समटाइम्स You all artists know which mistakes to keep. कई बार कोई गलती भी अच्छी लगती है तो उसको रख लिया जाता है। ये सूख ले रहा है, that is the problem. ग्रीन आ गया। नाउ दिस इज नॉट अ मिस्टेक दैट वी वांट टू कीप। ये तो कलर उठाना ही पड़ेगा। अब ये गलती हो गई हमसे, अब ये लाइक जब तक सूखेगा नहीं, वी कांट डू एनीथिंग अबाउट इट। इस ये जब पूरा सूख जाएगा तब मैं इसके ऊपर एक थोड़ा सा व्हाइट कोट दूंगी। गलती से ब्रश वो लग गया।
ये तो अभी भी थोड़ा वेट है, तो इसको हम दिनेश जी हमें ये बनाना है, ठीक है ना। तो ये हम जब थोड़ा सूखेगा तब इसकी एप्लीकेशन होगी, नहीं तो अभी सब कलर्स मिक्स हो रहे हैं उसमें, सो वो एकदम वाइब्रेंट ऑरेंज नहीं निकल के आएगा बाहर, ठीक है। सो दैट इज व्हाट इट इज। तो आप अपने साथ कुछ शेयर करिएगा, मेरे साथ भी मुझे भी कुछ बताइए। लेखा हैज गॉन, आई एम हेयर ओनली, बट दिनेश जी कुछ बोल रहे हैं। माइक, हाँ उनका माइक ऑन कीजिए दिनेश जी। वाओ मोनिका, सो गुड, वेरी नाइस मोनिका। ग्रीन को थोड़ा सा ब्लेंड कर दो, हिल्स माउंटेन्स। हाँ वेरी नाइस माउंटेन्स, सी हाउ प्रिटी, थैंक यू, वेरी नाइस। मोनिका दिखाओ, देखो हाँ बढ़िया। होल्ड करो जरा, अभी मेरा वेट है तो अभी सेकंड लेयर अभी करना है। सो यू वेट फॉर इट। हाँ इट इज और भी बाकी जिन्होंने बनाया प्लीज दिखाओ। सुप्रीति बनाया, दिनेश जी कुछ एब्स्ट्रैक्ट के बारे में आप ही बताइए। मैं एब्स्ट्रैक्ट के बारे में बिल्कुल जीरो हूँ जी, आपसे सीख रहा हूँ इसलिए तो मैं यहाँ वर्कशॉप अटेंड कर रहा हूँ। हे भगवान, लुक एट हिम। मैं सही बोल रहा हूँ, मैं एब्स्ट्रैक्ट बिल्कुल बिल्कुल मेरे को कुछ नहीं आता एब्स्ट्रैक्ट के बाद, मैं तो कंटेम्प्रेरी करता हूँ। मुझे भी कुछ नहीं आता, मेरे पास तो कलर्स की लिमिटेशन। सो प्रिटी, इट इज सो प्रिटी। हेलो, और मैंने रखो ऑरेंज भी दे दी। हां नमस्ते जी, थोड़ा सा ग्रीन और येलो के ऊपर हल्का हल्का ऑरेंज दे दीजिए। चलो डन, आपका ना नीचे वाला पोर्शन थोड़ा ज्यादा डार्क लग रहा है, उसको थोड़ा सा सूख जाएगा तो एक थोड़ा सा ग्रीन का कोट दे देना, लाइट ग्रीन का कोट। हाँ थोड़ा सा, और ऊपर वाले में थोड़ा सा ऑरेंज जी। ओके थैंक यू अनिता जी। अच्छा सुप्रीति जी भी कर रहे हैं, क्या बात। हाँ जी हाँ जी। और कौन कर रहा है देखें, देखिए आर्टिस्टों के साथ रह रहे क्या मतलब आप। बिल्कुल बिल्कुल, कुछ तो फायदा होना चाहिए ना आप सबके बीच में रह के। नहीं नहीं दिनेश जी ये करती हैं सामने, एज अ प्रोफेशनल नहीं करती हैं बट हॉबी से एक तो करती हैं। हमने दिखाया नहीं कभी, एग्जीबिशन में भी नहीं दिखाया इन्होंने कभी कुछ, बहुत कुछ करती हैं। आपने आपको मैंने काम दिखाया था, आप थे तब जब मैं पेंटिंग्स दिखा रही थी। मैं देख रहा था। ठीक है सर, हाँ बिल्कुल बहुत अच्छा है। मैं क्या है थोड़ा बीच बीच में सुन नहीं पा रहा था क्योंकि बात भी कर रहा था उनसे, परंतु मैं देख रहा था। अच्छा ये वाली सब, हाँ ये थोड़ी मैंने बेसिक। अनीता जी आपका वो चला गया कैमरा, वीडियो बंद हो गया, ये पता नहीं क्यों क्या कह रहा है ये पता नहीं गर्म हो गया शायद फोन। अब आ गया, हाँ आ गया आ गया। हमारे होते हैं कि क्लास में ना लोग म्यूट कर देते हैं उसको, दूसरे टीचर को कर देते हैं। मैं ऐसा थोड़ी को बदमाश पे बैठा उसकी मीटिंग में आज जब चलती है ना, कोई बच्चा एक दूसरे को म्यूट कर देते हैं, वीडियो बंद कर देते हैं, ऐसा तो नहीं कोई यहाँ बैठा हुआ। क्या पता। सो दिस इज व्हाट इट इज नाउ, दिस इज वेयर वी विल लर्न फ्रॉम ईच अदर। राइट बिल्कुल, और ये जरूरी भी है, अभी बहुत ज्यादा एक्टिव हो नहीं सकते, जैसे फिर से केसेस सुनने में आ रहा है कि इंक्रीज हो रहे हैं, समझ में आ रही है क्या करना चाहिए हमें। तो कम से कम ये तो हम कर ही सकते हैं, दूसरे से सीख सकते हैं कुछ। अनिता जी बहुत बढ़िया प्रयास था आपका, बहुत अच्छा लगा। थैंक यू, वेरी गुड, थैंक यू, यू ट्राइड वेरी, वी हैव ट्राइड योर बेस्ट। Is it? I tried or I am the best? Yes, you are the best. You are best. आपके मैंने वर्क देखे हैं, जब बच्चे क्लास लेता था आपके दिल्ली में बैठता पीछे पीछे लगी हुई, आप दिखाते नहीं है पेंटिंग में। वो वाले कामों में दिनेश जी बहुत टाइम लगता है,
टाइम नहीं था हमको, कभी कभी ग्रुप में कभी कहीं दिखा तो दो कम से कम यार, बाकी लोगों ने नहीं देखा, वो बहुत बढ़िया वर्क। अच्छा मैं ये एक दो काम सब लगे हुए, कुछ एक्चुअली मेरे कुछ काम चले गए। तो ये तो अच्छी बात है ना, फोटोग्राफर संभाल के रखें। बॉम्बे में किसी ने कॉर्पोरेट ने लिए, सो हाँ तो इसलिए अभी दिखाने को ज्यादा नहीं है, बहुत बढ़िया काम थे। हाँ अभी धीरे धीरे प्रयास जारी है। आज मेरे भी वो मृत्यु रेखा चली गई, रेखा की ब्लैक एंड व्हाइट बनाई हुई थी मैंने उसकी मृत्यु उत्सव पिक्चर वाली, वो आपने देखा होगा। कौन सी कौन सी? मुबारक हो दिनेश जी। एक बार ग्रुप में डली हुई है, देखा कि हमारे उसमें में देखना है, पेज में डाली।